नमस्कार दोस्तों, लंबे समय से खांसी आती है तो इसका क्या मतलब होता है। जी हाँ दोस्तों, थंबनेल देख के आप समझ गए होंगे कि किस बारे में मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। दोस्तों, अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी आती है और लंबे समय से अगर आपको आ रही है, 2 से 4 हफ्ते हो गए हैं, तो इसका क्या मतलब होता है। क्या आपको कोई बीमारी है? दोस्तों, इस वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा, तो इस वीडियो में आप बने रहें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बगल में घंटे का आइकन आएगा, उसको जरूर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों, यदि आपको लंबे समय से खांसी आ रही है तो उसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे आपको एलर्जी हो सकती है, या आपको अस्थमा हो सकता है, या फिर आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर आपको ट्यूबरक्लोसिस की समस्या हो सकती है। इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं। खांसी 2 प्रकार की होती है, पहली सूखी खांसी, दूसरी गीली खांसी। अगर आपको 1 हफ्ते से ज़्यादा खांसी आ रही है तो आपको डॉक्टर ब्लड टेस्ट कराने के बोलते हैं या फिर एक्सरे के लिए बोलते हैं। जिस प्रकार आपका टेस्ट आता है, या एक्सरे का टेस्ट आता है या ब्लड टेस्ट आता है, उसी प्रकार से डॉक्टर उसका इलाज करते हैं। दोस्तों, आशा करता हूँ लंबे समय से खांसी आ रही है तो इसका क्या मतलब होता है आपको समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं फिर एक नए टॉपिक पे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।